दोस्तों ये सीलिंग फैन है जो कि मैं खोल करके रखा हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें समस्या ये है कि कस्टमर ने ला के दिया मेरे पास, बताया कि इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, और जो कि खोल करके मैंने देखा तो इसका स्टेटर वगैरह सब कुछ ठीक है। और नीचे का जो बेयरिंग है ये देखिए, बेयरिंग जो है काफ़ी सूख चुका है, और जो है काफ़ी पुराना होने की वजह से भी जो है इसका बॉल वगैरह जो है काफ़ी ख़राब हो चुका है, जिसका वजह से पंखा जो है जब चलाते हैं इसको काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है। तो ये आवाज़ करने का प्रॉब्लम इसी कारण ये बेयरिंग की वजह से होता है, या तो ऊपर का या नीचे का, आप चेक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए, ये बेयरिंग को निकालने का सबसे आसान तरीका ये देखिए, ये पुलर है बेयरिंग, खास करके ये सीलिंग फैन का बेयरिंग निकालने के लिए बनाया जाता है। तो ये देखिए, इससे जो है आप 2 सेकंड में इसको बेयरिंग को आप रिमूव कर सकते हो, और ये मार्केट में आपको जो है 300-400 रुपये में अवेलेबल मिल जाएगा, अच्छी क्वालिटी का। तो ये देखिए, बेयरिंग पुलर को लगा करके देखिए इस तरह से बैठा करके आप जो है, देखिए मैं आप लोगों के सामने इसको रिमूव करता हूँ। और मैनुअली बिना पुलर का एक और तरीका है इसको निकालने का, मैं इसका अलग से वीडियो बना करके मैं अपलोड करूँगा। तरीका थोड़ा अलग है, लेकिन उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है इसके बेयरिंग को रिमूव करने में। तो ये देखिए, पुलर का मदद से इस तरह से आप जो है आसानी से 2 सेकंड में बेयरिंग को निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो इस तरह से अगर आप कभी सीलिंग फैन वगैरह आवाज़ कर रहा है तो आप जो है खोल करके जो है ऊपर का या नीचे का दोनों बेयरिंग को चेक कर सकते हो। तो ज़्यादा खास करके ज़्यादातर 90% नीचे का जो बेयरिंग होता है यही ख़राब होता है, ऊपर का बेयरिंग तो उतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। तो ये नीचे के बेयरिंग की वजह से ही जो है आवाज़ जो है पंखा जो है आवाज़ करने लगता है। और ये जो मैग्नेट लगा हुआ है यहाँ पे, तो इसमें भी आप लोग एक बार देख सकते हो। अगर पंखा जो है, ये देखिए आप फैन का जो कोयल है उस तरफ में ऊपर देख रहे होंगे, उसमें कोई ताक़त नहीं है, इसका मतलब ये है कि अपना जो फैन का जो साफ वगैरह है सब कुछ ठीक है। सिर्फ बेयरिंग की वजह से बेयरिंग जो है सूख चुका है और काफ़ी पुराना भी हो चुका है। ये देखिए, बेयरिंग का नंबर 6201 है। तो इस तरह से बेयरिंग लगाते समय आप जो है इस तरह से रबर का जो सील पैक रहता है, इस तरह का बेयरिंग लगाइएगा, अच्छी क्वालिटी का। तो जो पुराना बेयरिंग है दोस्तों, उसमें भी आप ग्रीसिंग वगैरह करके लगा सकते हो, लेकिन उसमें इतना खास जो है पंखा जो है नहीं चलेगा, क्योंकि एक बार पुराना हो जाने के बाद बेयरिंग अगर सूखने लगता है तो उसमें आप कितना भी उसको पॉलिश करो, ग्रीसिंग करो, आवाज़ जो है थोड़ा बहुत बना रहता है। तो सबसे अच्छा तरीका है आप नया बेयरिंग बदल लो, तो पंखा जो है नया का जैसा जो है एकदम साइलेंट, आपका बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा। तो इस तरह से ये देखिए, बेयरिंग को मैं चेंज कर दिया हूँ, लगा दिया हूँ, और ये नट वगैरह लगा करके जो है आप लोग को सामने इसको चला करके दिखाऊंगा मैं। दोस्तों, चैनल में नए हो, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेहरबानी करके सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जो है नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करना मत भूलिएगा, कमेंट कर दीजिए, एक लाइक कर दीजिएगा। तो ये देखिए, पंखा जो है बहुत ही स्मूथ घूमने लगा है। तो दोस्तों, इसमें एक्चुअली सीलिंग फैन में आवाज़ करने का कारण जो, तो देखिए इस तरह से जो है प्रॉब्लम जो है अपना बिल्कुल 100% जो है सॉल्व हो जाएगा। ये कैपेसिटर वगैरह लगा करके मैं देखिए आप लोगों के सामने जो है इसको टेस्ट करके बता रहा हूँ। तो जैसे कि दोस्तों मैंने बताया, एक कारण है, फर्स्ट कारण है बेयरिंग ख़राब होने की वजह से, और दूसरा है अगर बेयरिंग जो है जब आवाज़ करने लगता है तो तुरंत ही जो है बेयरिंग को बदलने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आप पंखा को चलाते रहेंगे, बेयरिंग जो है आवाज़ करते रहेगा, और जो है फैन का जो सांप भी जो है घिस जाता है। अगर सांप जो है घिस जाएगा तो फिर जो है पंखा को रिपेयर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ये चीज़ का हमेशा ध्यान में रखिए, जब आवाज़ करने लगेगा तो तुरंत ही जो है बेयरिंग या ऊपर का या नीचे का दोनों में से कोई खराब होगा। 90% जो है नीचे का बेयरिंग की वजह से ही होता है। तो
तो चेक करके अगर आप जो है खुद से अगर नहीं कर पाते हो तो कोई मैकेनिक होगा तो उसके पास मिल जाकर कि जो है बियरिंग को तुरंत ही बदल दीजिएगा, नहीं तो जो है आपका प्रॉब्लम जो है बहुत ही लंबा हो जाएगा फिर, क्योंकि साफ जो है ये साफ नरम लोहा का होता है। ये अगर घिस गया तो फिर इसको जो है लगाना बहुत ही मुश्किल है। आपको जो है पूरा पंखा का जो कोयल है इसको ही बदलना पड़ेगा। तो इस तरह से ये देखिए कनेक्शन को पहले चेक कर लीजिएगा किस तरह में पंखा जो है घूम रहा है, उसके बाद ही इसका कनेक्शन जो है कीजिएगा। कई तौबोइनो मान लौरी खंदे मरम तो हम याद रखी पी वाई गए ना पंपी मी तक पण मला पिरामिड करे मतलब मैं तो पिरोने आधा काटो ठीक है आधा काटो इधर मला ना मध्ये तो मला आहे ते मला दादा जातो ए नवा ना पी है जो तो ना अरे चलेंगे सब पूरे नहीं चौगा जी माई दो मोइना हाइबु नोइसो क्या कोई और किसी आदमी मखान तो देखिए दोस्तों, इसको सप्लाई दे रहा हूँ मैं। और दोस्तों ध्यान से ये फ़ैन को जो है आप पकड़ने से पहले एक बार इसका बॉडी वगैरह चेक कर लीजिए सीरीज लैम्प की मदद से। तो ये देखिए इसमें जो है पंखा जो है नया का जैसा जो है अच्छी तरह से घूम रहा है, बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है अभी फ़ैन जो है, और इसमें बिल्कुल भी कोई आवाज़ नहीं है। इसका जो है कैसे चल रहा है ये देखिए आप लोग। तो इस तरह से जब फ़ैन जो है आवाज़ करने लगेगा आप तुरंत ही खोल करके जो है जल्दी ही इसको रिपेयर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।